आज हम चिकन बना रहे हैं। ये प्याज काट लिया, ये टमाटर काट लिए, लहसुन अदरक मिर्च को पीस लिया। तेल डालेंगे, तेल को अच्छी तरह गर्म होने देंगे। तेल गर्म हो गया, तेजपत्ता डाल रहे हैं, जीरा डाल रहे हैं, अच्छी तरह होने देंगे। जीरा हो गया, प्याज डालेंगे, प्याज को अच्छी तरह पका लेंगे। प्याज हो गया, अब चिकन डाल रहे हैं। चिकन को अच्छी तरह पका लेंगे। थोड़ा नमक डालेंगे, चिकन थोड़ा पक गया, अदरक लहसुन मिर्च डाल रहे हैं, अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। हल्दी डालेंगे, मिर्च पाउडर डालेंगे, अब चिकन ने थोड़ा तेल छोड़ दिया, अब टमाटर डालेंगे, अच्छी तरह टमाटरों को मिक्स कर लेंगे। टमाटरों को पकने के लिए थोड़ा सा नमक और डालेंगे। ढक्कन लगाएंगे और चिकन को 4-5 मिनट के लिए पकने देंगे। गरम मसाला डाल रहे हैं, चिकन को दूसरे बर्तन में निकाल रहे हैं।